अगर तुम भी जाते हो जंगल में पिकनिक मनाने तब तुम इन परिंदों से पंगा मत ही लेना, क्योंकि तुम्हें अंदाजा भी नहीं है ये तुम्हें मार मार के साले लंगा कर देंगे। तो पहले पे है सदर्न कैसोवरी। इसकी हाइट होती है 6 फीट एवरेज और तुम हो 5 फुटिया, तो सोच लो तुम्हारा क्या हाल ये करेंगे। तो इनसे पंगा बिल्कुल रिक्स नहीं लेने का। दूसरे में इसका चचेरा भाई ऑस्टिक, नाम तो सुना ही होगा भाई का। और भाई की हाइट और गर्दन दोनों ही लंबी है, तो तुम्हें ये अपनी लंबी चोंच से मारेंगे, पैर से नहीं। तीसरे पे है हार्पी ईगल। इसको उल्लू मत समझना, क्योंकि तुम जानते भी नहीं ये कहाँ मारता है। सोचो सोचो कहाँ मारता है, सोचो। छोड़ो मैं ही बता देता हूँ। ये वार करता है खाली तुम्हारे आंख पे, जिसे तुम अंधे हो जाओगे। मैं तो इसके पास कभी नहीं जाऊंगा यार। चौथे नंबर पे है ऑस्ट्रेलियन मैगपाई। ऑस्ट्रेलियन माले ये तो। और हाँ भाई, इसको 1.5 फुटिया मत समझना, क्योंकि ये जो फिर तुम्हारे सर पे बैठ के तबला बजाएगा ना बेटे, मजा आ जाएगा। तुझे चंपी की नहीं, डॉक्टर की जरूरत पड़ेगी, डॉक्टर की। साहब देख लो साहब, माता का क्या हाल किया है साहब, देख लो साहब। गेम ओवर।